इस दुनिया में ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि तुम किन चीज़ों के साथ और किन सर्कमस्टेंसेस में पैदा हुए हो। इंपॉर्टेंट एक्चुअली में ये है मेरे भाई कि क्या तुम उन चीज़ों का बेस्ट यूज़ कर पा रहे हो। सच बताऊं तो इस दुनिया में कोई भी इंसान खुश नहीं है, ठीक है। मैं किसी को एडमायर कर रहा हूँ, मैं किसी से जेलस फील कर रहा हूँ, कोई मुझे एडमायर कर रहा होगा, कोई मुझसे जेलस फील कर रहा होगा, कोई उससे कर रहा होगा, कोई उससे कर रहा होगा। तो ये जो साइकिल है ये कंटिन्यूस और नेवर एंडिंग साइकिल है। तो सिंपल सी प्रिंसिपल है, अपने आप से खुश रहो बट संतुष्ट मत रहो, ठीक है। अगर तुम अपने आप से खुश नहीं रहोगे तो हमेशा अपने आप को दूसरों से कंपेयर करते रहोगे और दुखी होते रहोगे अपने आप में कि इसके पास ये है, मेरे पास नहीं है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। जिस दिन तुम अपने आप से संतुष्ट हो गए उस दिन तुम्हारी ग्रोथ हमेशा के लिए रुक जाएगी, क्योंकि जिस दिन तुम अपने आप से संतुष्ट हो गए दैट मीन्स यू आर कंप्लीट विद इन योर सेल्फ, देयर इज नो स्कोप फॉर ग्रोथ। तो सिंपल सी एक लाइन याद रखना, मेरे पास जो है मैं उसमें बहुत ज़्यादा खुश हूँ लेकिन मुझे आगे और भी आग लगानी है।